भाई तुम्हारे हाथ में ताकत है, बहुत ताकत है। अपना हाथ का ताकत डबल करना चाहता है? एकदम करना चाहते हैं। हो जाएगा, 2 मिनट रुको। लो इसे रखो और इसे भी। बिना हिले डुले से खड़ा रहो। 2 मिनट के बाद तुम्हारे हाथ का ताकत डबल हो जाएगा। अच्छा हाँ। कैसा लगा मेरे मजाक?